सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह व शिफाउल लिमा फिस सुदूर। आज की इस महफ़िल में, इस मजलिस में खांसी कफ के बारे में बताया जाएगा। ये अमराज़ जिस्मानी के लिहाज से मैं अक्सर ये कहा करता हूँ कि डॉक्टर हकीम तबीब अपनी जगह पे उनकी हिकमत, उनकी तशख़ीस मुसल्लम अटल, लेकिन बाज़ दफ़ा कोई दवाई बंदे के ऊपर असर नहीं करती। किसी असर के ज़ेरे असर बंदा जब होता है, असर से मुराद ये होती है कि असरात होते हैं, जादू के होते हैं, जिन्नात के होते हैं। अब उस जादू और जिन्नात के असर को खांसी की दवा, कफ, इसको मेडिसन, सिरप, टेबलेट्स की वजह से आप कैसे दूर कर सकते हो जिन्नात को। डॉक्टर हकीम तबीब के पास जब बंदा जाता है तो वो जादू और जिन्नात वाले मरीज़ को भी नफ्सियाती मरीज़ करार देकर, किसी को मिर्गी का दौरा, किसी को फ़लाँ, किसी को फ़लाँ, वो अपनी फ़िज़िकली तौर पे जो तशख़ीस करते हैं तो कोई ना कोई ऐसा टेक्निकल मर्ज़ बता देते हैं कि बंदे को टेस्ट कराने पड़ते हैं। और जब एक्सरे कराया जाए, मुख्तसर मिसाल देता हूँ, एक्सरे कराया जाए, अल्ट्रासाउंड कराया जाए, फ़लाँ टेस्ट कराया जाए, फ़लाँ टेस्ट कराया जाए, तो वो जो बंदे के पास जमा पूंजी होती है वो टेस्टों पे ही लगा देता है। तो फिर दवाइयों के लिए पैसे कहाँ से लाएंगे। एक गरीब आदमी जब ये सोचता है ना तो डॉक्टर के पास जाने से ही घबराता है। तो इसलिए मैं आपको डॉक्टर और हकीम तबीब से मुतनफ़र नहीं करता, लेकिन ऐसे बेसहारा बेकस लोगों का इलाज करने के लिए गली कूचे में कहीं कोई ऐसा बैठा हुआ है, कहीं को फ्री कैंप लग जाता है, कहीं को 10, 20, 25, 100 रुपए की पर्ची लेकर गरीब बीमार मिस्कीन को दवाई दे देते हैं। और बीमारों मिस्कीनों की बस मुख्तसर सी गोलियां, मुख्तसर सी सिरप, चाहे पानी घोल के क्यों न दे जाए, उसी से आराम आ जाता है। ये हकीकत है। उनकी गुर्बत और बेबसी उनको बड़े बड़े महंगे डॉक्टरों तक जाने से रोक देती है। लेकिन मैं जो आपको बता रहा हूँ, अल्लाह तबारक व तआला के करम से अपने यकीन को, अपने एतकाद को इतना मुहकम, इतना पुख्ता कर लीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला का कलाम पढ़ने से आपकी सारी अमराज दूर हो जाए। अगर किसी को खांसी बहुत ज़्यादा तंग करती हो, खांसी का बहुत ज़्यादा क्या हो, उसे दौरा पड़ता हो, तो काला नमक ले ले, काला नमक ले ले और उसके ऊपर ये आयत पढ़कर, ये आयतें पढ़कर वशददना मुल्कहु व आतैनाहुल हिकमत व फस्लल खिताब, वशददना मुल्कहु व आतैनाहुल हिकमत व फस्लल खिताब। ये सूरह स्वाद, सूरह स्वाद 23वां पारा। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का जहाँ ज़िक्र है कि 2 फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी आजमाइश के लिए भेजे थे। वो जहाँ भेड़ और बकरियों का 99 भेड़ें और 1 भेड़ वाला मसला चल रहा है, वहाँ आप देख लेना। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को ख़िताब करते हुए फरमाया शददना मुल्कहु व आतैनाहुल हिकमत व फस्लल खिताब। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जहाँ कहीं भी ज़बूर पढ़ते थे ना, तो परिंदे अपनी जगह पर साकत और जामद होकर सुनते थे। चिरिंद परिंद दरिंद हशरातुल अर्द नबातात जमादात उनकी आवाज़ से सहरज़दा हो जाते थे। तो इस आयत को काले नमक पर पढ़कर 41 बार पढ़कर चाट लिया करें या पीस के उसकी एक चुटकी ले लिया करें। अल्लाह तबारक व तआला इस मर्ज़ से निजात दे देता है। अल्लाह सबको तौफीक दे इसको पढ़ने की और अमल करने की।